खांसी से राहत पाने के लिए ये घरेलू उपाय आजमाए जा सकते हैं। अदरक के छोटे टुकड़े में नमक छिड़ककर दांतों के नीचे दबाएं। अदरक का रस धीरे धीरे गले तक पहुंचता है। 1 चम्मच शहद को गर्म पानी में मिलाकर पिए। सोने से पहले शहद लेना खास तौर पर फ़ायदेमंद होता है। अदरक की चाय पिए। अदरक के टुकड़े को चबाएं। अदरक के रस में शहद मिलाकर खाएं। हल्दी वाला दूध पिए। गर्म चिकन सूप पिए। गर्म पानी की भाप लें। मुलेठी पाउडर को 1 गिलास गर्म पानी में मिलाकर दिन में 2 बार पिए। खांसी से राहत पाने के लिए काली मिर्च, काला नमक, अजवाइन, हरी इलायची, गुड़ और अदरक का सेवन भी किया जा सकता है। खांसी के लिए दवा लेने की सलाह फार्मासिस्ट से लें। और ज़रूरी टिप्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें नए अपडेट्स पाने के लिए। धन्यवाद।